हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल फतेह फरीद कोटिया। तो अज आप लैके आए हैं बहुत टाइम बाद एक लॉन्ग वीडियो। तो जिमें थोनू नहीं पता 23 डे नूं मेरा 5th क्लास का रिजल्ट सी ते उस विच मेरे चंगे नंबर आने कारण मेरे पापा जी ने मैनूं 2 चीज़ लिया के दित्ती हैं। तो हुण आपां उन्हीं 2 चीज़ां दी अनबॉक्सिंग करांगे। तो बिना टाइम वेस्ट कीते आपां चलदे हैं अनबॉक्सिंग ते। तो गाइस जिवें कि तुसीं वेख सकदे हो मेरे पापा जी ने जुजुत्सु काइसन दी 26 ते 25 5th वॉल्यूम लैके आए है। तो हुण आपां इन्हां दी अनबॉक्सिंग करांगे। तो आपां नाइफ चक के जिहड़ी इहदी ਇਹ ਟੇਪ है जिस नाल खुलदा है। हुण आपां इहनूं लूज करांगे। तो गाइस हुण मैं इस नाइफ नाल इस टेप नूं लूज कीता क्योंकि मैनूं डर सी कि जे मैं इहनूं ज़्यादा प्रेस करदा ते फट के कवर नूं डैमेज ना कर दे। तो आपां इहनूं बस हत्थ नाल ही हुण खोल रहे हैं। तो गाइस हुण आपां इन्हां नूं कढ लांगे। तो जिवें कि गाइस वेख सकते हो यह है जुजुत्सु काइसन दी वॉल्यूम 25 ते यह है जुजुत्सु काइसन दी वॉल्यूम 26। तो हुण मैं इन्हां नूं दसदा कि यह की हुंदियां। तो गाइस जो बेसिकली जो मांगा हुंदियां वो एक जापानीज़ कॉमिक्स हुंदियां। तो इन्हां दा फर्क यह हुंदा जो इंग्लिश कॉमिक्स हुंदी है वो आपां लैफ्ट टू राइट पढ़दे हैं, तो जापानीज़ कॉमिक्स आपां राइट टू लैफ्ट पढ़दे हैं। तो हुण मैं तुहानूं खोल के दिखाउणा कि यह किवें हुंदियां। तो गाइस जिवें कि तुसीं वेख सकदे हो यह ऐ हुंदियां। इहदा पहलां सारिआं तो पहलां कवर वाली फोटो हुंदी है। तो जो यह 25 चैप्टर के लास्ट विच होया सी ये उसी चीज़ तो रिवाइंड होके अगे कंटिन्यू हुंदी है। जिवें इधर आपां ढाई इंग्लिश विच लिखे आपां पढ़ सकदे हैं। एक कॉमिक्स हुंदी है गाइस। तां यह इहो जिहा हुंदा है। गाइस मैनूं मांगा दी एक चीज़ वधिया लगी कि जे आपां पढ़ लई है तो आपां उहदे पैनल नूं ड्रॉ भी कर सकते हैं, कलर भी कर सकते हैं। तो जे वो भी सारा कुछ हो गया तो आपां उन्हां दे पैनल नूं लैके किसी होर पेज की भी ड्राइंग कर सकते हैं। तो आ जाओ हुण दिखाउणा कि किवें ड्राइंग करी दी है। तो जिवें कि गाइस तुसीं वेख सकते हो कलरिंग दे रिजल्ट कुछ इहो जिहा है। तो मैं कुछ होर भी पेज ड्रॉ किए वो भी मैं तुहानूं दिखा रही हाँ। तो इधर मैं एक आह पैनल ड्रॉ कर रखे है तो यह एक आह पैनल ड्रॉ कर रखा है। तो फिर मैनू यह पढ़न ते ड्रॉ करन बहुत मज़ा आया गाइस। होप यू इंजॉय द वीडियो एंड आई एम फतेह एंड आई एम आउट।